इतना बड़ा गड्ढा हमारी जमीन में, चलो ये बात मालिक को बताते हैं। तो चलो। मालिक, बरसात के कारण हमारी जमीन में बहुत बड़ा गड्ढा हो गया है। दोनों जाओ और उसको लेवल कर देना घास मिट्टी से। तो दोस्त, तुम तैयार हो? हाँ चलो। ये बड़ा पेड़ तो मैं ही ले जाऊंगा। चलो, आ गया गड्ढा, इसको पूरते हैं। अरे जरा आराम से। ओ ट्रक उलट गया, चलो सीधा कर देते हैं। वाह, चलो। वाह, गड्ढा भराने ही वाला है। अरे ये घाटी बड़ी तगड़ी है, धीरे धीरे बढ़ना आगे। ओहो, धीरे धीरे, थोड़ा धीरे ट्रैक्टर, थोड़ा धीरे चलो। पहुंच गए, चलो जल्दी जल्दी खाली कर देते हैं। वाह, हमारा गड्ढा पुर गया। चलो अब गैरेज चलते हैं।